ये 2200 रुपए वाले हेडफोन्स में एक ऐसा फीचर है जो शायद 10,000 वाले हेडफोन्स में भी ना हो। ये सारा टच कंट्रोल है। स्वाइप अप आवाज ज्यादा हो जाएगी, स्वाइप डाउन आवाज कम हो जाएगी। यही नहीं, स्वाइप राइट नेक्स्ट सॉन्ग, स्वाइप लेफ्ट पिछला गाना चल पड़ेगा। बट पिछला गाना चलाने के लिए यूल नीड स्पॉटिफाई प्रीमियम। पूरे हेडफोन्स में सिर्फ एक ही बटन है, दैट इज ऑन एंड ऑफ वाला। बिल्ड क्वालिटी इज एवरेज ओवर द ईयर तो लिखा है, बट कान अच्छे से बीच में जाते नहीं। शायद मेरे ज्यादा ही बड़े हैं कान। फिटिंग इज फाइन, उल्टा भी हो जाओ गिरेंगे नहीं। इतनी अच्छी एग्जांपल और कौन देके बताएगा, सब्सक्राइब कर लो। 40 mm के ड्राइवर्स तो है विच मेक्स इट लाउड, बट ऑडियो क्वालिटी की बात करूं तो ठीक ठाक है, मुझे कुछ खास नहीं लगी, वेरी ऑर्डिनरी। वुड यू स्पेंड 2200 रुपीज जस्ट फॉर द लुक्स एंड फीचर्स?